अब तो हो गई शादी। ए कुत्ते चल, हट हट। नीलम की स्कूटी के आगे कुत्ता आ गया और लाख बचाने की कोशिश करते भी उसकी स्कूटी एक पेड़ से टकरा गई। हे भगवान, मैं जिंदा हूं कि मर गई? मेरी तो अभी शादी भी नहीं हुई है, मुझे इतनी जल्दी नहीं मरना। नीलम आंख बंद किए जमीन पर पड़ी हुई बोली, उठो बालिके, तुम स्वर्ग में हो। तभी उसे एक आवाज सुनाई दी और उसने झट से आंखें खोली। है, पर ये तो धरती जैसी ही है। नीलम बोली। तभी उसे हंसने की आवाज सुनाई दी। उसने आवाज की दिशा में देखा तो एक नौजवान खड़ा हंस रहा था। शर्म नहीं आती आपको, लड़की से मजाक करते? नीलम गुस्से में बोली और उठने को हुई, पर पैर मुड़ने के कारण उठ नहीं पाई। लाइए, मैं मदद कर दूं। लड़के ने नीलम का हाथ पकड़कर उठाया तो दोनों की निगाह चार हुई और वो नौजवान बस नीलम को देखता ही रह गया। नीलम को उठाकर वो नौजवान बोला, लगता है आपको शादी की बड़ी इच्छा है। वैसे आपको बता दूं, इस जनाब की भी अभी शादी नहीं हुई है। उस लड़के ने नीलम के कान में धीरे से कहा तो वो झेप गई। वो तो वहां से भागना चाहती थी, पर पैर की चोट के कारण चल भी नहीं पा रही थी। वो लड़का, जिसका नाम संजीव था, वो नीलम को उसके घर तक छोड़ने चल दिया। वैसे आप कहाँ रहते हैं? नीलम ने पूछा। जी, वो सामने वाली बिल्डिंग में ही अपनी माँ के साथ रहता हूँ, इंजीनियर हूँ। और आप? मैं बैंक में जॉब करती हूँ, यहाँ अकेले ही रहती हूँ, वो सामने ही बिल्डिंग में फ्लैट में। नीलम बोली, अरे वाह, मतलब हम पड़ोसी हैं। संजीव बोला। इतने नीलम का घर भी आ गया। संजीव ने देखा नीलम के पैर में सूजन है। उसने डॉक्टर को बुला लिया। नीलम के मना करने के बावजूद भी उसने नीलम का ध्यान रखा। संजीव अपनी माँ को भी नीलम के घर लेकर आया। पराए शहर में संजीव और उसकी माँ का अपनापन देख नीलम के मन में भी संजीव के लिए प्यार उमड़ने लगा। जब तक नीलम पूरी तरह सही हुई, संजीव और नीलम मन ही मन भविष्य के सपने बुनने लगे। संजीव की माँ ने नीलम की माँ से बात की और उनसे नीलम का हाथ मांगा। दोनों के घर वालों की रजामंदी से दोनों का विवाह हो गया। अचानक टकराए दो अजनबियों की निगाह चार हुई और एक खूबसूरत रिश्ते में बन गए दोनों। अब तो तुम्हें कोई शिकायत नहीं रहेगी ना? अब तो तुम्हारी शादी हो गई, अब तो मरने से डर नहीं लगेगा। शादी के बाद संजीव ने नीलम को छेड़ते हुए कहा, लगेगा ना, तुम्हारे साथ अभी बहुत जीना जो है। ये बोल नीलम संजीव के गले लग गई।